ਰੈਸਕਿਊ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਇਹ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਸਕ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੇ ਸੋ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਦਾਇਰਾ ਦੀਨ ਪਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਫਲੱਡ ਆਏ ਇਹ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਕੋ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਗਏ ਸੋ ਤੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਿੰਨੇ ਲੋਗों को ਤੁਸੀਂ ਕੱਢ ਚੁੱਕੇ ਹੋ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से हमने अब तक तकरीबन 25 से 30 इंसानी जानों को ज़िंदा बचा लिया, जिनमें बच्चे और औरतें ज़्यादा तादाद में थी और बूढ़े मर्द भी थे। अल्लाह ताला के फजलो करम से हमारी रेस्क्यू टीम बड़े जोश और जज्बे के साथ काम कर रही है, जिसमें हमारे पास 3-4 बोट्स हैं। बोट्स के अलावा पैदल जवान जैकेट्स के ज़रिए, स्विमिंग के ज़रिए और डाइविंग के ज़रिए इंसानों को निकाल रहे हैं, जो कि दूर दराज इलाकों में, चूँकि पानी का बहाव बहुत ज़्यादा तेज़ है इसलिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात सामने आ रही हैं। लेकिन इंशाल्लाह हमारी कोशिश है कि जल्द से जल्द तमाम जवानों को, जितने भी अंदर लोग फंसे हुए हैं, उनको निकाला जाए। इस सिलसिला में डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ने और हमारे सीएम साहब ने और कमिश्नर साहब भी इधर मौके पे आए हैं, उन्होंने जवानों को हौसला दिया और इसके अलावा उन्होंने पूरी तसल्ली दी है। कैंप्स लगे हैं इधर और हर तरह का इनको सहूलत दी गई है और हमारी पूरी कोशिश है कि जल्द से जल्द आज शाम तक जितने भी अंदर फंसे हुए लोग हैं इनको हम फौरी तौर पर बाहर निकाल लें। ये रेस्क्यू टीम पीसी हेडक्वार्टर फारूकाबाद से कमांडेंट जनाब हाजी हबीबुर्रहमान साहब के और आईजी तारक सलीम डोगर साहब के हुक्म से इधर पहुंची है, जिसमें हमारे एसएसपी सैयद जाफर अब्बास शाह साहब और डीएसपी हेडक्वार्टर राना जफर महमूद साहब, उनकी काबिशों से हम यहाँ तक पहुँचे हैं और हमने इस काम को, फ्रीज़ा को पाया तकमील तक पहुँचाया। मेहरबानी।